ये जो मोबाइल के डॉक्टर होते हैं, इनका मोबाइल का ऑपरेशन करने का ओटी ऐसे कोपचे में होता है इसकी भैंस की आंख के आप पंजों के बल खड़े होके और गर्दन उठा उठा के देखोगे तो आपको वो जगह नहीं दिखेगी जहां ये मोबाइल का ऑपरेशन करते हैं। 10 मिनट में सही होने वाले मोबाइल को भी भाई साहब शाम तक एडमिट रखता है जिससे कि ये मोटा पैसा बना ले। अगर आपका फोन ओवर चार्जिंग में डेड हो जा रहा है तो भाई आपसे कहता है कि इसकी पावर आईसी में आग लग गई है, पावर आईसी उतार के भाई साहब रिवॉल्विंग करके दोबारा लगाई जाएगी और 5500 रुपए का एस्टीमेट आएगा।